इंशाअल्लाह हमारे बच्चन भी कुर्बान करेगा, अपनी गर्दन कुर्बान करेगा, अपनी जान भी कुर्बान करेगा इंशाअल्लाह। तर आखिर तक इंशाअल्लाह इमरान खान के साथ है। इमरान खान नर आदमी है, गैरती आदमी है, ईमानदार आदमी है। इंशाअल्लाह ताला रहमान ये इमरान खान भी वजीर आजम जरूर आएगा, जरूर भी आएगा। बस सब लोग इमरान खान के साथ है, कोई जेल में, कोई कब्रिस्तान में, कोई जमीन में, हम लोग उसके साथ हैं।